सुबह की रोशनी घाना जंगल को रंग देती है। जैसे रफाकत गैंडा प्राचीन तालाब की ओर बढ़ता है, उसका विशाल रूप उगते सूरज के खिलाफ एक सिलहूट है। तालाब के पास घने झाड़ियां काला कोबरा को छिपाती हैं, जिसके तराजू चमक रहे हैं। बेचैन और सतर्क अपने क्षेत्र की रक्षा कर रहे हैं। कोबरा सोचता है कि कौन घुसपैठ करने की हिम्मत करता है। उसकी आंखें धब्बेदार छाया में आदिम तीव्रता के साथ चमकती हैं। सुबह के सूरज के नीचे तालाब के पास रफाकत गैंडा अपनी विशाल नाक नीचे करता है, पानी की तलाश में। झाड़ियों में हल्की सी सरसराहट शांति को भंग करती है, जो पास में छिपे खतरे का संकेत देती है। एक काला कोबरा निकलता है, एक खतरनाक फुफकार के साथ रास्ते को अवरुद्ध करता है। मैं सिर्फ पानी पीने आया हूं, गैंडा चेतावनी देता है। काला कोबरा भोर की रोशनी में अपने नुकीले दांतों से टपकते जहर के साथ राइनो की ओर तेज गति से छलांग लगाता है। राइनो शांति से कोबरा को पीछे धकेलने के लिए अपने सींग का उपयोग करता है। जंगल सबका है, राइनो कहता है। कोबरा झाड़ियों में पीछे हट जाता है, क्योंकि कथावाचक कहता है, कोबरा को समझ आ जाता है कि हर जंग जरूरी नहीं होती। धुंध भारी है, क्योंकि धूप घने जंगल के फर्श पर पड़ती है, दृश्य को छाया और प्रकाश से चित्रित करती है। एक कोमोडो ड्रैगन निकलता है, पृथ्वी कांपती है। एक दुर्जय शिकारी, जिसकी त्वचा सख्त और पंजे तेज होते हैं, वह जानबूझकर चलता है। उसका चालाक दिमाग हमेशा जंगल के दिल में सतर्क रहता है। गर्म जंगल में एक विशाल अजगर एक पेड़ के चारों ओर कुंडली मारता है, धैर्यवान और शांत, अपने अगले अनजान भोजन का इंतजार कर रहा है। अजगर फुफकारता है, उसकी आवाज घने पत्तों में एक धीमी गड़गड़ाहट है। यह जगह मेरी है। एक कोमोडो ड्रैगन झाड़ियों से निकलता है, अजगर के दावे को चुनौती देता है। जंगल किसी का नहीं है, हम सब यहां रहते हैं। जंगल में अजगर झपटा, कोमोडो को लपेटने की कोशिश कर रहा था। धब्बेदार रोशनी में तराजू चमक रहे थे। कोमोडो की शक्तिशाली पूंछ धरती पर प्रहार करती है, घने पत्तों के बीच गूंजती हुई एक जोरदार प्रतिक्रिया। कोमोडो के पंजे मिट्टी में घुस जाते हैं। उसकी घोषणा के साथ एक जोरदार दहाड़। लड़ने का कोई मतलब नहीं है। सुबह की रोशनी घाना जंगल को रंग देती है। जैसे रफाकत गैंडा प्राचीन तालाब की ओर बढ़ता है, उसका विशाल रूप उगते सूरज के खिलाफ एक सिलहूट है। तालाब के पास घने झाड़ियां काला कोबरा को छिपाती हैं, जिसके तराजू चमक रहे हैं। बेचैन और सतर्क अपने क्षेत्र की रक्षा कर रहे हैं। कोबरा सोचता है कि कौन घुसपैठ करने की हिम्मत करता है। उसकी आंखें धब्बेदार छाया में आदिम तीव्रता के साथ चमकती हैं। सुबह के सूरज के नीचे तालाब के पास रफाकत गैंडा अपनी विशाल नाक नीचे करता है, पानी की तलाश में। झाड़ियों में हल्की सी सरसराहट शांति को भंग करती है, जो पास में छिपे खतरे का संकेत देती है। एक काला कोबरा निकलता है, एक खतरनाक फुफकार के साथ रास्ते को अवरुद्ध करता है। मैं सिर्फ पानी पीने आया हूं, गैंडा चेतावनी देता है। काला कोबरा भोर की रोशनी में अपने नुकीले दांतों से टपकते जहर के साथ राइनो की ओर तेज गति से छलांग लगाता है। राइनो शांति से कोबरा को पीछे धकेलने के लिए अपने सींग का उपयोग करता है। जंगल सबका है, राइनो कहता है। कोबरा झाड़ियों में पीछे हट जाता है, क्योंकि कथावाचक कहता है, कोबरा को समझ आ जाता है कि हर जंग जरूरी नहीं होती। जंगल में अराजकता मच जाती है, क्योंकि जानवर डर से भागते हैं, एक आसन्न खतरे को महसूस करते हुए। एक शेर दृश्य में प्रवेश करता है। उसकी दहाड़ पेड़ों से गूंजती है, क्योंकि वह घोषणा करता है, मैं राजा हूं। भोलू देखता है, उसका हंसमुख चेहरा चिंता से भर गया। मुझे पता है कि मुझे कुछ करना होगा। सूरज के नीचे एक शेर तालाब के पास आता है।
भोलू प्रकट होता है, उसके रास्ते को अवरुद्ध करता है। हवा में एक मौन चुनौती, यह जंगल हर किसी के लिए है, सिर्फ तुम्हारे लिए नहीं। भोलू घोषणा करता है, उसकी आवाज शांत पानी पर गूंजती है। शेर की आंखें सिकुड़ जाती हैं, मांसपेशियां तन जाती हैं। एक भयंकर दहाड़ शांति को भंग कर देती है, क्योंकि वह भोलू पर झपटता है। भोलू एक जोरदार दहाड़ के साथ शेर को जमीन पर पटक देता है। पराजित शेर की चीख गूंजती है, क्योंकि वह जंगल में भाग जाता है। जंगल खुशी के शोर से गूंज उठता है। जानवर अपनी नई स्वतंत्रता और भोलू की जीत का जश्न मनाते हैं। भोलू जिंदाबाद, हमारे हीरो, जानवरों ने चिल्लाया। उनकी आवाजें आभार और प्रशंसा का एक कोरस थी।